थोड़ी पहाड़ी इलाका टाइप है। और गाइज आप लोग देख सकते हैं कितना मतलब ऊंचा सीढ़ी गया है यहाँ पर। तो गाइज इधर की नज़ारा देख सकते हैं आप लोग, पहाड़ी इलाका टाइप है और ये कैसा लग रहा है आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो भैरव जी का ये मंदिर है, आप लोग देख सकते हैं इधर नज़ारा। हे गाइस, जैसा कि हम लोग अष्टभुजा मंदिर घूम लिए हैं और अब हम दोस्तों इधर से चलेंगे बटुक भैरव मंदिर, जो कि इधर ही साइड में है और वो भी पहाड़ी इलाका में। तो चल के वहाँ की नज़ारा दिखाएंगे और वहाँ के मंदिर दिखाएंगे। तो चलते हैं गाइस, आप लोग मेरे साथ बने रहिए और आप लोगों को वहाँ का भी सीन दिखाएंगे। तो गाइस जैसा कि हम लोग भैरव कुंडोरी तो निकले हैं, तो आप लोग देख सकते हैं इधर की व्यूज़ देख सकते हैं, इधर की नज़ारा देख सकते हैं कितना शानदार लग रहा है। इधर थोड़ी पहाड़ी इलाका टाइप है और गाइस आप लोग देख सकते हैं कितना मतलब ऊँचा सीढ़ी गया है यहाँ पर। और चलते हैं दोस्तों हम लोग भैरवकुंड मंदिर में, आप लोगों की वहाँ के दिखाएंगे नज़ारा। तो दोस्तों देख सकते हैं कि कितना मतलब ऊंचा सीढ़ी बना है यहाँ पर। I got you and your vibes in my mind, I can't get enough, no matter how hard I try। तो गाइस जैसा कि देख सकते हैं कि हम लोग यहाँ पर भैरव मंदिर के पास आ चुके हैं और आप लोग यहाँ की नज़ारा देख सकते हैं कितना शानदार लग रहा है। अब चलते हैं दोस्तों नज़दीक से दिखाएंगे आप लोगों की यहाँ की नज़ारा, जो कि हम लोग भैरव मंदिर पे आए हैं। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों इधर चलते हैं दोस्तों, अंदर घूमते हैं। इधर सब लोग देख सकते हैं इधर। तो गाइस इधर की नज़ारा देख सकते हैं आप लोग, पहाड़ी इलाका टाइप है और ये कैसा लग रहा है आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। आप लोग दोस्तों देख सकते हैं और दोस्तों देख सकते हैं कि ये मंदिर है। आप लोग मंदिर का भी एक व्यू देख सकते हैं, एक नज़ारा देख सकते हैं, एक लोकेशन देख सकते हैं दोस्तों। और इधर दोस्तों अभी इधर भी गए जैसा कि दोस्तों मैंने यहाँ पर थोड़ा पहाड़ी इलाका दिखाया और ये काल भैरव का मंदिर था और मैंने आप लोग की यहाँ की नज़ारा दिखाया। ये सब पहाड़ी इलाका है, कितना शानदार लग रहा है। अब हम लोग चल रहे हैं इधर से और यहाँ पर थोड़ा सा उनका मंदिर भी दिखाएंगे। आप लोग दोस्तों देख सकते हैं इसकी नज़ारा, काफ़ी सीढ़ियों यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि बहुत सा सीढ़ी है और इन सीढ़ियों को चढ़ते चढ़ते हम लोग चलेंगे मंदिर के साइड। तो आप लोग दोस्तों देख सकते हैं इधर की नज़ारा, कितना मतलब जंगल एरिया है, कितना अच्छा लग रहा है। तो भाई चलते हैं हम लोग, आप लोग की इधर से नज़ारा दिखाएंगे इसकी। तो गाइस अब हम लोग चल रहे हैं और आप लोग को दिखाएंगे मंदिर। और आप लोग दोस्तों देख सकते हैं कि मतलब ये पहाड़ी इलाका कितना शानदार और कितना अच्छा लग रहा है। तो गाइस जैसा कि देख सकते हैं कि ये महाकाल काल भैरव जी का मंदिर आ चुका है और आप लोग मंदिर देख सकते हैं। इधर सीढ़ियों से उतरते हुए हम दिखाएंगे। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं जय, इसकी आप लोग एक नज़ारा देख सकते हैं मंदिर की। दोस्तों ये भैरवीनाथ मंदिर, महाकाल भैरवीनाथ दोस्तों देख सकते हैं कि ये महाकाल दोस्तों देख सकते हैं महाकाल भैरवनाथ बटुक भैरव जी का ये मंदिर है। आप लोग देख सकते हैं इधर नज़ारा और ये जो कि इधर ही साइड में है और पहाड़ी इलाका साइड में। तो मैंने आप लोग को दिखाया। तो चलते हैं दोस्तों इधर से करें, मैंने आप लोग इधर की नज़ारा दिखा दिया। आप लोग कमेंट करके जरूर बताएगा कि आप लोग के बटुक भैरव जी का मंदिर आप लोग को कैसा लगा।